सुनील रास्ते से जा रहा था। रात काफी हो चुकी थी और चारों तरफ सन्नाटा था। अचानक उसे पीछे से कदमों की आवाज सुनाई दी। वो रुका, आवाज भी रुक गई। वो फिर चलने लगा, आवाज फिर से उसके पीछे पीछे आने लगी। डर के मारे उसने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। अब वो तेज चलने लगा। तभी सामने उसे एक आदमी दिखा जो बिल्कुल उसकी तरह दिख रहा था। वो आदमी मुस्कुराया और बोला, तुम बहुत देर से मेरा इंतजार कर रहे थे। सुनील कुछ समझ पाता उससे पहले पीछे से किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। धीरे से आवाज आई, अब तुम भी यहीं रहोगे। अगली सुबह उस रास्ते पर दो सुनील खड़े थे और दोनों किसी नए शिकार का इंतजार कर रहे थे।